Hello everyone and welcome to my channel. आज के वीडियो में हम बनाएंगे इजी DIY नेचुरल हेयर कंडीशनर जो आपके बालों को सिल्की एंड स्मूथ बनाएगा। सबसे पहले मैं इसमें आर्गन ऑयल डालूंगी 2 to 3 टेबलस्पून्स, फिर जजोबा ऑयल 2 to 3 टेबलस्पून्स। उसके बाद इन ऑयल्स को मैं अच्छे से मिक्स करूंगी और मेल्ट करूंगी। आप अपनी पसंद के और भी कोई ऑयल्स इसमें यूज़ कर सकते हैं जो आपके हेयर को सूट करते हैं। उसके बाद मैं इसमें ग्लिसरीन भी डालूंगी 3 to 4 स्पून्स। उसके बाद एलो जूस 1 कप और सम डिस्टिल्ड वाटर टू मिक्स इट टुगेदर। इन सारे इंग्रेडिएंट्स को एक बोल में रखकर और उस बोल को हॉट वाटर में रखकर अच्छे से मिक्स करूंगी ताकि ये मेल्ट होकर पूरी तरह मिक्स हो जाए। इसके बाद आप अपनी पसंद के प्रिजर्वेटिव जैसे कोकोनट ऑयल, सम एसेंशियल ऑयल्स एज पर योर नीड और भी कोई हेयर स्ट्रेंथनर जो आपको पसंद है ऐड कर सकते हैं। इन सारों को अच्छे से मिक्स कर आप एक बॉटल में स्टोर कीजिए। एंड हियर इज योर कंडीशनर रेडी टू यूज। इस कंडीशनर को आप एक रेगुलर कंडीशनर की तरह यूज कर सकते हैं और स्टोर भी कर सकते हैं। अपने बालों को शैम्पू करने के बाद, धोने के बाद ये कंडीशनर अपने बालों में अच्छे से अप्लाई कीजिए। और फिर कीप इट अप्लाइड फॉर 5 to 10 मिनट्स और उसके बाद अपने बाल वॉश कर सकते हैं एंड योर हेयर विल बी सिल्की स्मूथ एंड ब्यूटीफुल। Thank you for watching this video. We'll see you in my next video. Till then, bye. Also subscribe to my channel, like this video and share it with your friends.